हेलो बच्चों, आज हम लोग इंग्लिश की बुक है आपकी, उसमें एक्टिविटी है। आपने ई वाले वर्ड्स पढ़े थे ना, वॉवल ई वाले, उसकी ही एक्टिविटी है पेज नंबर 21 पर। ठीक है ना। पहले क्या लिखा है इसमें, राइट द मिसिंग लेटर। ठीक है, लेटर लिखा हुआ, ये क्या बनी हुई है, बेल। बेल में लिखा हुआ इन्होंने, यहाँ पे लिखा है बी, लिखा है, कुछ नहीं लिखा है एल, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, बेल, BELL बेल। फिर एच लिखा है और एल लिखा है, तो क्या होगा, HEN हैंड। फिर नेक्स्ट लिखा है बी और डी, बीच की जगह छोड़ दी है इन्होंने, इसमें क्या आएगा, BED बैग। फिर है जे लिखा है, एक जगह छोड़ी हुई है, और टी लिखा है, यहाँ पे क्या आएगा, जेट। तो आपको इसको बुक में फिल करना है। उसके बाद है मैच द वर्ड्स ऑफ सिमिलर साउंड। इसमें एक तरफ 6 वर्ड्स लिखे हुए हैं, दूसरी तरफ 6 वर्ड्स लिखे हुए हैं, उसको मैच करना है एक ही साउंड में। चलिए हम लिख के देखते हैं, PET पेट, BED बेट, WET wet, LEG leg, HEN hen, PEN pen, इधर पे लिखा है TEN ten, BEG back, DEN den, NET net, MET met, FED fed। अब पेट की मैचिंग कौन सी हो रही है, पेट से मैच कर रहा है नेट। ठीक है, पेट और नेट को आपस में मिला देंगे। ठीक है, उसके बाद है बेड। बेड और फेट की एक ही सी साउंड आ रही है। ठीक है, बेड हो गया, और WET वेट और MET मेट, इनकी साउंड एक जैसी है। LEG लेग और BEG बैग, इनकी साउंड एक जैसी है। HEN और TEN टेन, इनकी साउंड एक जैसी है। फिर PEN और DEN डेन, इनकी आवाज एक जैसी है। ठीक है ना, इस तरह आपको बुक में इसको मार्क करना है। ठीक है ना। और उसके बाद तीसरा एक और भी है, हेल्प द डक टू रीच द पॉन्ड बाय मूविंग ऑन द वर्ड्स हैविंग सेम फोनिक साउंड। कलर द बॉक्सेस टू ट्रेस द वे। इसमें बहुत सारे यहाँ पे वर्ड्स लिखे हुए हैं, उसमें आपको उसको डार्क कलर करना है उसका रास्ता बनाने के लिए। ठीक है ना। तो इसमें जो है, अब जैसे अब ये ED इसमें है, इसमें EN है लास्ट में, इसमें EG है, इसमें ET है। ठीक है ना। अब साउंड सेम होगी तभी जब लास्ट के दो अक्षर जो हैं, जो दो लेटर्स हैं, वो सेम होंगे। ठीक है, यहाँ पे NED नेड है, यहाँ पे TED टेड होगा, लेकिन यहाँ पे कोई भी ED नहीं है, कोई भी वर्ड नहीं है। ठीक है ना, तो इसका मतलब ये वाला वर्ड आगे लाइन नहीं बना पाएगा। उसके बाद MEN मैन, HEN हैन, DEN डेन। ठीक है, लेकिन यहाँ पे कोई भी EN वाला वर्ड नहीं है। ठीक है, अब नेक्स्ट देखेंगे EG वाले वर्ड, MEG मैग, फिर यहाँ पे VEG वेज हो सकता है, PEG पैग हो सकता है, फिर BEG बैग, बाकी और कहीं नहीं है, और यहाँ पे KEG कैग। ठीक है ना। तो ये लाइन कैसे बनेगी, ये डक के हन कैसे जाएगी, पहले मैग में जाएगी, फिर पैग में जाएगी, फिर बैग में जाएगी, फिर कैग में जाके पॉन्ड में चली जाएगी। ठीक है ना। इसको ऐसे करना है, इसको डार्क पेंसिल से डार्क कलर कर देना है। ओके।